OMG 2 में रेलवे के पानी से किया गया शिव का रुद्राभिषेक, सेंसर बोर्ड ने लगाई रोक। अक्षय कुमार और पंकज त्रिपाठी स्टारर OMG 2 का टीजर हाल ही में रिलीज हुआ है, जिसको लेकर अब सोशल मीडिया पर बवाल मचा हुआ है। दरअसल इसमें एक सीन दिखाया गया है जिसमें भगवान शिव का अभिषेक ट्रेन के पानी से हो रहा है। इस सीन को लेकर यूजर बुरी तरह से भड़के हुए हैं। इसी बीच सेंसर बोर्ड ने फिल्म रिलीज करने का सर्टिफिकेट देने से इनकार कर दिया है। फिलहाल फिल्म को रिव्यू कमेटी के पास भेजा गया है। हाल ही में फिल्म के मेकर्स ने टीजर रिलीज किया था, जिसमें अक्षय कुमार भगवान शंकर और पंकज त्रिपाठी एक परम शिव भक्त के किरदार में दिखाई दे रहे हैं।